ਹੁੰਦਾ ना थोड़े नाल जो हुण मैं कहूँगा भी किसी कनी देख के रखाओ गुस्से नाल अगली पता करन एक दिन जा रहा मैं कित्थे जा रहा कहना शेर का शिकार करन चलिया सर मैं कहा जा क्यों नहीं रहा कहना बाहर 2 कुत्ते खड़े ने उन्होंने वग जाने पहला अकबर सी जिहड़ा वो बीरबल नूं कहंदा बीरबल सारे लियाए तू भी लिया कोई हथियार तू भी दिखा दे कोई बीरबल कहंदा जी हाले नहीं दिखावांगे कहंदा कोई ना कदे चलो जी कहना ठीक है समा बीत्या अकबर एक दिन शिकार ते जा रहा वो अपनी सारे जिन्ने टीम सी तो बिछड़ गया अचानक अगे जंगली कुत्ता आ गया अकबर ते बीरबल दोने सी जो देखा उन्होंने कोले कोई भी हथियार ना बीरबल ने इधर उधर देखा नीचे डला पिया सी बीरबल ने चौके डला कुत्ते दे मारिया कुत्ता भज गया बीरबल ने राजे नूं कहा भी हथियार तां ओही है जिहड़ा मौके ते काम आ गया ये कोई जरूरी नहीं भी कोई आपां कह दईए तोप कहना तोप कित्थों लियाते तलवार कित्थों डला पिया थी कहना राजा डला तो डला होता है ये नहीं पता कहां से चला होता है ना तो कहने का मतलब ये है कि मौका देख के जे कोई बंदा चौका मारे हुण तां अजकल छक्के दा रिवाज है अट्ठा भी मार दी ठीक है प्रोसीजर अजकल ना इन्ना पढ़ा के ना मतलब सारा दिन इनकुआरी डील करके इन्ना हो रहेगा जे मैं अपने घरदियां कोल 10 मिनट हो जाए भावें उन्होंने एडमिशन करदा उही अपने डैडी को कही चला भी जाके तो देखो एक बार सारे पैसे वीजा लगन तो बाद मेरा घरे वॉलेट रह गया वो पैसे पे सीगे यकीन करो मेरी गल मैं सच दस रहा अच्छा मेरी माता ने वो वॉलेट चक्या तो वह जी कर गया पैसे वाहवा सीगे उस भी कुछ क पैसे कट ला ठीक है कुछ क पैसे कट ला तो भी चल कम कुम आ जाएंगे कहती फिर मैनू ना रमन तेरी ना एक वीडियो याद आ गई कर्म फल कहती तू यूट्यूब पर मेरे रमन वाइब्स चैनल पर पाई हुई है ना कर्म फल भी कर्म तो भोगने पैणगे कहती मैं सोचे भी मैं क्यों पापा की अधिकारण बनती हाँ है जे मैं मंग के ले लूँगी कि मैंने जवाब देंदा है मैनू कहते तेरी वीडियो नाल ना तेरे पैसे बच गए क्योंकि जिहड़ा चूहा है ना चूहा वो बिल्ली तो डरदा है मन्नो गल बिल्ली कुत्ते तो डरती है कुत्ता बंदे तो डरदा है बंदा अपनी जनानी तो डरदा है जनानी फिर चूहे तो डरती है सर्कल है और कल साडे दोधी नूं मेरी माता कहती भी भाई तेरे दुध चो डड्डी निकल गई कहना पाइया दुध लेने डड्डी निकलू 2 किलो लिया करो खबर हाथी निकल जे मैं क्या शाबाश कौन कौन है थोड़े जो घराड़े मारदा है अरमानदार कोई नहीं है थोड़े घर से नहीं दसिया होगा थोनू वेरी गुड एक बच्चा इंजन चलाउंदा है दूजा भी है बेटा अपना है अरे गल हो जो खराड़े मारे उन्होंने पता नहीं लगता कोई मशीन चल रही है मेरा रिश्तेदार है जब नाम तक गिरना खबर वीडियो च देख ले जाना वो ले रहे हो ना कराने फिर मेरा नक फिर 2 मिनट बाद फिर शांत है फिर ओ मैं गया मामा CID वाले ने जवाक थोड़ी ने जवाक नहीं पढ़ाई दे CID मैं क्या मामा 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 रिश्तेदार मामा